हेलो दोस्तों, हम लोग फिर से आ चुके हैं एक नया वीडियो लेकर। तो चलिए दोस्तों देखते हैं आज के वीडियो में क्या है। तो दोस्तों ये है फोनटेक का कीबोर्ड KB0033। आज इसका अनबॉक्सिंग करेंगे दोस्तों और ड्यूरेबिलिटी टेस्ट भी करेंगे दोस्तों, ये कैसा हालत होता है इसका अगर हम लोग इसको पटकेंगे या फिर कुछ करेंगे तो ये रहा दोस्तों वो कीबोर्ड। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ब्रांडिंग किया फोनटेक का, यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है। और ये रहा दोस्तों बैक पोर्शन, कुछ स्पेसिफिकेशन दिया हुआ है दोस्तों, कुछ फीचर्स दिया हुआ है। और ये दोस्तों वायर्ड कीबोर्ड है दोस्तों फोनटेक का। तो पटकर ये देखिए दोस्तों पटकना स्टार्ट हो गया हम लोगों का। इसका ड्यूरेबिलिटी टेस्ट करेंगे दोस्तों, थोड़ा पटक के इसका, उसके बाद खोलते हैं इसको। ये रहा दोस्तों वो कीबोर्ड, इसको निकालते हैं तो सब पटक के देखेंगे, फेंक के देखेंगे दोस्तों कि लैपटॉप का कीबोर्ड का हाल क्या होता है दोस्तों। ड्यूरेबिलिटी टेस्ट करेंगे। कीबोर्ड तो दोस्तों एक की बहुत ही बढ़िया लग रहा है दोस्तों, देखने में बहुत ही बढ़िया दिया हुआ है कीबोर्ड में। फोनटेक का ब्रांडिंग किया हुआ है दोस्तों, देखने में बहुत सारा स्लिम है दोस्तों और बहुत ही बढ़िया लग रहा है देखने में। तो चलिए आपको दिखाते हैं दोस्तों। आप लोग देख सकते हैं कितना मोटा मोटा दिया, मतलब कितना अच्छा दिया हुआ है दोस्तों। एक एक की जो आप जब टैप करेंगे दोस्तों तब फील आएगा आपको यहाँ कुछ टैप कर रहे हैं। तो अब आपको दिखाते हैं दोस्तों इसका फ्रंट लुक। जरा आप लोग देख लीजिए, आप लोग ऑलरेडी दिखा चुके हैं दोस्तों, फिर भी आप एक बार क्लियरली दिखा देते हैं आपको। और ये रहा दोस्तों बैक आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, बैक में तो स्क्रू का भंडार लगा हुआ है। अगर आपको स्क्रू खत्म हो जाए दोस्तों घर पे, आप फोनटेक का कीबोर्ड खरीद सकते हैं दोस्तों। बहुत सारा स्क्रू मिल जाएगा आपको यहाँ से फ्री में। मतलब इतना सारा स्क्रू लगा के रखा है इतना छोटा कीबोर्ड में, तो क्या बताएं अब। क्या माइंड में था उन लोगों का कि इतना स्क्रू देने से अच्छा रहेगा। मतलब कुछ भी है दोस्तों इसमें। ये इतना सारा छेद दिया हुआ है, हल्का भी है दोस्तों देखा जाए तो। अब इसका ड्यूरेबिलिटी टेस्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट ड्यूरेबिलिटी में उखड़ गया दोस्तों एक कीबोर्ड, एक की उखड़ गया दोस्तों। अभी कुछ नहीं उखड़ा है, अभी जस्ट एक ही उखड़ा है। देखिए दोस्तों एक और बार पटक दिए, अभी तक कुछ उखड़ा नहीं है, बस एक ही बटन उखड़ा था। ये दोस्तों अब की बार बहुत सारा उखड़ गया है, अब की बार दोस्तों बहुत सारा उखड़ गया। मतलब ये टोटली यूजलेस है दोस्तों फोनटेक। मतलब इतना जोर पटके, वो उससे अच्छा योट था दोस्तों हमारे पास, तो इतना पटके दोस्तों फिर भी जस्ट कुछ नहीं हुआ उसको। और ये इतना कॉस्टली है फिर भी देखिए दोस्तों, कम से कम 4-5 बटन ऐसे ही उड़ गया दोस्तों इसका। मतलब ये ऐसे अगर देखा जाए कहीं गिर गया या फिर कुछ हो गया दोस्तों कीबोर्ड में, तो बटन ऐसे उखड़ के वो बिगड़ जाएगा। मतलब टोटली यूजलेस है, वर्थ इट नहीं है दोस्तों ये इतना प्राइसिंग में इतना बेकार। तो चलिए अब एक एक करके लगा देते हैं बटन्स को। दोस्तों बटन तो सब लगा लिए, अब इसको प्लग करके दोस्तों देखते हैं ये चल रहा है कि नहीं। तो ये रहा हमारा वर्ड खुल चुका है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों ABCD लिख रहा है।
दोस्तों ये कीबोर्ड तो बहुत ही बढ़िया चल रहा है, मतलब इतना टॉर्चर करने के बाद भी ये चल रहा है दोस्तों। ये बहुत ही मतलब बड़ा बात है, इतना टॉर्चर करने के बाद भी चल रहा है ये बटन भी काम कर रहा है दोस्तों। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। ये प्रोडक्ट हमारे gitaka.inshipka.com में मिल जाएगा, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, जाइए परचेस कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। सब्सक्राइब प्लीज कर देना दोस्तों।